तो ये है सुबह कुछ पौने 8 बजे का नज़ारा, 7:50-55 के आसपास का। तो इस तरह की भीड़ रहती है, ये सुबह सुबह है। अभी भीड़ और बढ़ेगी। और कितनी ट्रेन जा चुकी हैं पहले, 2-2 5-5 मिनट में, 3-3 मिनट में ट्रेन है, कितनी ट्रेन जा चुकी है सुबह 5-6 बजे से। और अभी 9-10-11 बजे तक ऐसे रहेगा और सारा दिन ऐसे ही रहता है। तो सुबह भी और शाम को भी मैं डेली ऐसे जाता हूँ, डेली ऐसी ट्रेन में सुबह के टाइम अंधेरी। और जब मीरा रोड जाता था तो यहीं से जाता था, ऐसे ही इतनी भीड़ में ही। तो अभी ये हर स्टेशन पे, हर प्लेटफॉर्म पे ऐसी भीड़ मिलेगी आपको ज़्यादातर।